ये आदमी अपने हाथों से बोइंग 777 जंबो जेट को सेफली गाइड कर रहा है। ये मार्शलिंग सिग्नल इल्यूमिनेटेड वेंट से ये पायलट को बताता है। लेफ्ट राइट स्लो डाउन स्टॉप बिना रेडियो के भी क्लियर इंस्ट्रक्शन देता है। बोइंग 777 का वेट 3 लाख किलो तक होता है। एक छोटी सी गलती से भी बड़ा एक्सीडेंट हो सकता है, इसलिए ये सिग्नल्स बहुत प्रेसाइज होते हैं डायरेक्शन, स्पीड और एग्जैक्ट पार्किंग के लिए। ये सिग्नल कॉलिजन रोकते हैं, प्लेन को सही जगह पर ले आते हैं और लैंडिंग के बाद सेफ पार्किंग करते हैं। ह्यूमन टच अभी एविएशन में बहुत जरूरी है। कितना रिस्पॉन्सिबल और कूल जॉब है। लाइक और शेयर करो।